माइक्रोटेक का एक 1115E2+। देखिए कैसा साउंड कर रहा है ऑन करने से। मेन स्विच आ रहा है, देखिए। रिले भी साउंड कर रहा है। तो आज हम इसी को देखने वाले हैं। देखिए इसमें आपका प्रॉब्लम कहाँ पे है, देखिए। ये देखिए, ये जगह पे आपका जल चुका है, देखिए, कार्बन होके। देखिए ये आपका है, आप देखिए ये आउटपुट है, ठीक है। ये आउटपुट है। देखिए इसमें जो यहाँ लगा हुआ है, ये इनपुट का फेज में जाके कनेक्ट हो रहा है, इसलिए आपका रिले ऐसा साउंड कर रहा है और बेक कर रहा है करंट, ठीक है। तो पूरा कार्बन हो चुका है, देखिए। तो हमको इसको अच्छी तरह से क्लीन करना पड़ेगा। तो देखिए थोड़ा क्लीन कर चुका हूँ, ठीक है। तो अभी हम आपको ऑन करके दिखाते हैं एसी में। डीसी में देखिए हम एसएमपीएस ऑन कर लेते हैं। देखिए रिले का साउंड आ चुका है। एसी दे देते हैं। देखिए चार्जिंग भी इसका सही है। देखिए बल्ब जलेगा, देखिए बल्ब भी जल रहा है। तो चार्जिंग भी सही है, देखिए।